हेलो फ्रेंड्स, आज हम बिज़नेस इन्वायरमेंट के अंदर करेंगे नेचर एंड स्कोप ऑफ बिज़नेस इन्वायरमेंट। जो बिज़नेस है वो आइसोलेशन में नहीं होता। इन्वायरमेंट के अंदर क्या होता है, एक्सटर्नल फोर्सेस होती हैं जिनका बिज़नेस की फंक्शनिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट होता है। तो इसलिए क्या होता है कि इन्वायरमेंट को जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि इन्वायरमेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें जो है हमारे बिज़नेस को सिग्निफिकेंटली, देखो एक जनरल इन्वायरमेंट होता है जो हमारे बिज़नेस के इर्द गिर्द होता है। इन्वायरमेंट जो होती है सराउंडिंग होती है, उसके अंदर से हम देखते हैं कि कौन सा स्पेसिफिक जो इन्वायरमेंटल फोर्सेस हैं जो हमारे बिजनेस को अफेक्ट करते हैं। बिजनेस इन्वायरमेंट मे बी डिफाइंड एज द सेट ऑफ एक्सटर्नल फोर्सेस सच एज द इकोनॉमिक फैक्टर्स, सोशियो कल्चरल फैक्टर्स, गवर्नमेंट लीगल फैक्टर्स, डेमोग्राफिक फैक्टर्स, जियोफिजिकल फैक्टर्स। और ये जो फैक्टर्स होते हैं ये अनकंट्रोलेबल होते हैं और हमारे बिजनेस डिसीजन को अफेक्ट करते हैं। और बिजनेस का जो इन्वायरमेंट है वो हमेशा चेंज होता रहता है और इसको हम अनसर्टेन होता है। इसलिए बिजनेस इन्वायरमेंट को जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो बिज़नेस है वो इन्वायरमेंट के अंदर करता है। इन्वायरमेंट जो फोर्सेस होती हैं उसकी सराउंडिंग में होती है, तो बिज़नेस को उनको देखना ही पड़ता है, स्कैन करना ही पड़ता है, क्योंकि जब तक हम बिज़नेस इन्वायरमेंट को स्टडी नहीं करेंगे हम स्ट्रैटेजीज़ और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ नहीं बना सकते। नेचुरली इन्वायरमेंट की जब हम स्कैनिंग करते हैं तो हम देखते हैं कि कॉम्पिटिटर्स की पॉलिसीज़ क्या है, उसी के बेसिस पे हम अपनी काउंटर स्ट्रैटेजी सोचते हैं। फिर हम देखते हैं कि नेचुरली देखो अगर हम इन्वायरमेंट को स्टडी के मुताबिक चेंज होते रहते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन की जो पॉलिसीज़ होती हैं ये भी क्या होती हैं, डायनामिक होती हैं, और जिसके मुताबिक हम अपने आप को इन्वायरमेंट के अंदर जो चेंजेस होते हैं उसके मुताबिक अपने आप को ढाल लेते हैं और जो कि अनसर्टेन है उसके बारे में हम प्रेडिक्शन कर सकते हैं। जो बिज़नेस इन्वायरमेंट है इसको हम दो वे से स्टडी कर सकते हैं। देखो एक माइक्रो इन्वायरमेंट होता है जो इमीडिएट सराउंडिंग होती है जिसका बिज़नेस के साथ डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है। मैक्रो इन्वायरमेंट होता है जो इकोनॉमी के अंदर जो मेजर फोर्सेस हैं, ये जो अनकंट्रोलेबल, माइक्रो भी अनकंट्रोलेबल होता है बट ये इमीडिएटली हमारे बिजनेस को अफेक्ट करता है। मैक्रो इन्वायरमेंट के अंदर क्या होता है कि इनडायरेक्ट इफेक्ट होता है, इसका डायरेक्ट इफेक्ट नहीं होता, बट उसमें से हमें देखना पड़ता है कौन सा रेलिवेंट इन्वायरमेंट चेंजेस आ रही हैं जो हमारे बिजनेस को इफेक्ट करती हैं। सबसे पहले हम देखेंगे माइक्रो इन्वायरमेंट जो कि हमारे बिजनेस के साथ जिसका जो रिलेशन होता है बहुत ही क्लोज होता है, जो इमीडिएट है। जैसे सप्लायर है, देखो सप्लायर हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, कंपोनेंट प्रोवाइड करते हैं, और सप्लायर के साथ हमारे अच्छे रिलेशन होने चाहिए। अगर अच्छे रिलेशन होंगे तो हमें राइट टाइम पे डिलीवरी करेंगे, राइट क्वालिटी, राइट क्वांटिटी और राइट प्राइस पे। और अगर क्या है कि सप्लायर जो है अगर हमारा सिंगल सोर्स है, अगर वहाँ पे कोई गड़बड़ होती है तो वो हमारे बिजनेस को भी इफेक्ट करेगी और हम अपनी कस्टमर के साथ जो कमिटमेंट्स किए हैं उनको हम नहीं पूरा कर सकते हैं। तो मल्टीपल सोर्सेज होने चाहिए। मल्टीपल सोर्सेज से क्या होता है कि हमारा रिस्क जो होता है कम हो जाता है। सेकेंड है कस्टमर को हमें डिफ़ाइन करना पड़ेगा। कई बार क्या होता है कि कस्टमर हम इंडस्ट्री इंस्टीट्यूशंस को भी सर्व करते हैं, छोटे कस्टमर रिटेलर को भी सर्व करते हैं, होलसेलर के साथ भी डील करते हैं, गवर्नमेंट को भी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, फॉरेन के अंदर भी भेजते हैं। तो नेचुरली हमें कस्टमर की प्रेफरेंस क्या है, कस्टमर क्या परचेज़ करेगा, कस्टमर कैसे, उसका एटीट्यूड क्या है, उसकी एक्सपेक्टेशंस क्या है, उसको जानना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि कस्टमर नेचुरली हमें ये भी डिसाइड करना पड़ता है कि किस कस्टमर को हमने ज़्यादा, हमारे लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उसी तरह ही देखो जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे क्या होता है कि हमें वर्कर बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं, तो लेबर फोर्स जो होती है कई बार ऑर्गेनाइज्ड होती है ट्रेड यूनियन के अंदर। ट्रेड यूनियन जो होती है मैनेजमेंट के ऊपर प्रेशर डालती है, तो नेचुरली हमें देखना पड़ेगा कि लेबर की कौन सी एसोसिएशन के साथ है, किस तरह की लेबर अवेलेबल है या नहीं है। बिजनेस एसोसिएट जो हमारे बिजनेस के अंदर हेल्प करते हैं जब भी एमरजेंसी होती है, ये बिजनेस एलीज होते हैं। कंपटीटर्स के अंदर हम देखते हैं कि डिग्री ऑफ कंपटीशन क्या है, कस्टमर जो है किस तरह के सेगमेंट को सर्व कर रहा है, किस तरह की स्ट्रैटेजीज अडॉप्ट कर रहा है, कस्टमर का शेयर हमसे ज़्यादा है या कम है, किस तरह की वो पॉलिसीज़ अडॉप्ट कर रहा है। उसी तरह जो रेगुलेटिंग एजेंसीज होती हैं नेचुरली उनको हम स्टडी करते हैं कि जैसे रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट है, पोल्यूशन कंट्रोल डिपार्टमेंट है, ये किस तरह से रूल्स एंड रेगुलेशन बना के हमारे बिजनेस को मॉनिटर करते हैं। तो नेचुरली ये जानना बहुत ही नेसेसरी है। उसके बाद है देखो जो मैक्रो इन्वायरमेंट है, क्योंकि मैक्रो इन्वायरमेंट जो होता है ये हमें बताता है कि हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या थ्रेट्स हैं,
नेचुरली ये जो मैक्रो इन्वायरमेंट के अंदर क्या होती है कि अनकंट्रोलेबल है, इसके अंदर हमें देखना पड़ता है कौन सा हिस्सा जो है हमें अपॉर्चुनिटी दे रहा है, कौन सा हिस्सा जो है हमें थ्रेट दे रहा है। फर्स्ट है इकोनॉमिक इन्वायरमेंट। देखो इकोनॉमिक इन्वायरमेंट के अंदर हम स्टडी करते हैं इकोनॉमिक कंडीशंस कैसी हैं, बूम है, डूम है, लोगों की इनकम इंक्रीज़ हो रही है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम कैसी है, इकोनॉमिक सिस्टम कैसा है, सोशलाइजेशन है, कैपिटलिज्म है, जैसे इंडिया के अंदर मिक्स्ड है, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ कैसी हैं, मॉनेटरी फिस्कल पॉलिसी, इंपोर्ट बिजनेस लॉज कैसे हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट कितना है, जीडीपी किस रेट से इंक्रीज़ हो रही है, इंटरेस्ट रेट के अंदर क्या है, फॉरेन एक्सचेंज रेट के अंदर हमारी करेंसी की वैल्यू क्या है। ये सारी चीज़ें जो है इकोनॉमिक एनवायरनमेंट होती हैं जो हमारे बिजनेस को इफ़ेक्ट करती हैं। उसी तरह पॉलिटिकल एंड लीगल एनवायरनमेंट होता है। देखो यहाँ पे लेजिस्लेचर, एग्जेक्टिव एंड जुडिशरी है। लेजिस्लेचर जो है लॉज बनाता है, गवर्नमेंट जो उसको इम्प्लीमेंट करती है, जुडिशरी देखती है कि जो लेजिस्लेचर है, एग्जीक्यूटिव है, ये लोगों के हित के अंदर काम कर रहे हैं। देखो जो पॉलिटिकल लीगल एनवायरनमेंट होता है, नेचुरली हमारे जो गवर्नमेंट है वो स्टेबल है या नहीं स्टेबल, गवर्नमेंट की फ़िलॉसफी क्या है, गवर्नमेंट की प्रायोरिटी क्या है, गवर्नमेंट किस तरह से नेचुरली पॉलिसीज़ बनाती हैं, वो हमारे बिजनेस को इफ़ेक्ट करती हैं। उसी तरह ही देखो नेचुरल इन्वायरमेंट है। नेचुरल इन्वायरमेंट के अंदर हम जोग्राफिकल इकोलॉजिकल फैक्टर स्टडी करते हैं। नेचुरल सोर्सेज हमारे कितने ज़्यादा है, क्योंकि उसी से हमें पता चलता है रॉ मटेरियल यहाँ से मिलेगा या बाहर से मिलेगा। वेदर कंडीशंस कैसी हैं, टॉपोग्राफिकल फैक्टर्स क्या है, लोकेशन क्या है, पोर्ट फैसिलिटी है या नहीं है। नेचुरली जिसके बेसिस पे क्या होता है कि हमें ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन जोग्राफिकल फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। इकोलॉजिकल फैक्टर्स भी इसलिए इम्पॉर्टेंट होते हैं क्योंकि गवर्नमेंट स्टेप्स लेती है कि एनवायरनमेंट को हमने पोल्यूट नहीं करना, उसके लिए कुछ लॉज भी बनाती है। उसी तरह देखो जो डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट है, इसके अंदर हम स्टडी करते हैं कि जिन लोगों ने हमारी चीज़ें यूज़ करनी है उसके अंदर क्या चेंजेस आ रही हैं, पॉपुलेशन के साइज़ एंड कंपोजिशन कैसे चेंज हो रहा है, फैमिली साइज़ ज़्यादा है या कम है, या न्यूक्लियर है या जॉइंट फैमिली है, लोगों को कैसे हम इनकम के हिसाब से क्लासिफाई कर सकते हैं, उनका एजुकेशन लेवल क्या है, कास्ट एंड रिलीजन क्या है, हम सारा उनका डेमोग्राफिक प्रोफाइल जो है स्टडी करते हैं, जो हमारे बिजनेस को काफ़ी हद तक इफेक्ट करता है। उसी तरह देखो सोशियो कल्चरल इन्वायरमेंट है, जिसके अंदर हम देखते हैं कि सोशल फैक्टर्स कैसे चेंज हो रहे हैं, लोगों का कल्चर जो है कैसे लोगों की बाइंग को, एटीट्यूड को कैसे अफेक्ट करता है। तो सोशो कल्चरल इन्वायरमेंट के अंदर क्या होता है कि हम सोसाइटी की जो एक्सपेक्टेशन है उसको स्टडी करते हैं। उसी तरह जो टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट है उसके अंदर हम देखते हैं कि टेक्नोलॉजी के अंदर क्या क्या चेंजेस आ रही हैं, लोगों की प्रेफरेंस कैसे चेंज हो रही है, क्या क्या इनोवेशंस हो रही हैं, तो हम टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट को स्टडी करते हैं। उसी तरह इंटरनेशनल लेवल पे देखते हैं कि जो इंटरनेशनल लेवल पे चेंजेस आ रही हैं वो हमारे बिजनेस को किस हद तक इफ़ेक्ट करती हैं। जो देखो जो इन्वायरमेंट है इसको जानना बहुत ही ज़रूरी है। गुलेक ने कहा है कि ये टेक्निक्स बताई है वर्बल, रिटन इन्फॉर्मेशन, सर्च एंड स्कैनिंग, स्पाइंग, फोरकास्टिंग एंड फॉर्मल स्टडीज़। देखो जो इन्वायरमेंट स्कैनिंग है, इन्वायरमेंट स्कैनिंग का मतलब होता है कि हम इन्वायरमेंट को स्टडी करते रहते हैं, उसके अंदर अनकॉन्शियसली कॉन्शियसली, जैसे बिजनेस मैगजीन पढ़ते हैं, बिजनेस न्यूज़ चैनल देखते हैं, लोगों के साथ डिस्कशन करते हैं, लॉबिंग करते हैं, जिसके बेसिस पे क्या होता है कि इन्वायरमेंट के अंदर अलर्ट रहते हैं, जिसके अंदर हम डाटा इकट्ठा करते हैं, जो डाटे के अंदर चेंजेस आते हैं उसमें से स्टडी करते हैं कि इन्वायरमेंट के अंदर व्हाट आर द चेंजेस दे आर टेकिंग प्लेस और कैसे वो हमारे बिजनेस को इफेक्ट करती हैं। उसी तरह देखो जो इन्वायरमेंट स्टडी है इसकी कुछ लिमिटेशन भी है। देखो जो फ्यूचर होता है, जो इन्वायरमेंट होता है उसके अंदर जो चेंजेस हो रही होते हैं वो बिल्कुल अनसर्टेन होती हैं, जिसकी हम फोरकास्टिंग नहीं कर सकते। कई बार हमारे पास बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती है और कौन सी चीज़ हमारे लिए सिग्निफिकेंट है, इनसिग्निफिकेंट है, वो हम स्टडी नहीं कर पाते। कई बार हमारी इंटरप्रिटेशन जो होती है गलत हो जाती है। कई बार क्या होता है कि हम सोचते ज़्यादा हैं, इन्फॉर्मेशन ज़्यादा गैदर करते हैं और नेचुरली जिस हिसाब से हम सोचते हैं उस हिसाब से इन्वायरमेंट के अंदर चेंजेस नहीं आती, क्योंकि फ्यूचर जो होता है अनसर्टन होता है। इन्वायरमेंट के अंदर जो फोर्सेस होती हैं ये अनकंट्रोलेबल होती हैं, जिनको हम एक्यूरेसी के साथ, सर्टेनिटी के साथ स्टडी नहीं कर पाते। उनका इम्पैक्ट क्या होएगा उसको भी हम नहीं देख पाते।